यार इस सर्दी जुकाम ने तो कमाल ही कर दिया। लाइब्रेरी में बैठ के खांसो तो सब लोग आपको ऐसे देखते हैं जैसे आपने पेपर लीक कर दिया हो। इसीलिए तैयारी के साथ साथ आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी होनी चाहिए। सुबह 9 बजे से मैं लाइब्रेरी आई हूँ और अभी 11:30 बजे हैं और सब लोग मुझे ऐसे देख रहे हैं जैसे मैंने कुछ क्राइम कर दिया हो। अब यार लेक्चर्स तो अटेंड करने ही पड़ेंगे, उसको कैसे इग्नोर कर दूँ। मैं बस इतना सजेस्ट करूंगी कि गर्म पानी पीते रहिए, कुछ भी ठंडा अवॉइड कीजिए और सबसे ज़रूरी है खुद को अननेसेसरी प्रेशर बिल्कुल मत दो। 12:30 बजे मैं घर चली गई थी और आप मुझे बताना कमेंट्स में आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। टेक केयर एंड बाय बाय।